السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله من المؤمنين والمهاجرين إلا أن تفعلوا إلى أوليائكم معروفا وكان ذلك في الكتاب مستورا سيرة النبي صلى الله عليه وسلم کے سلسلے دروس میں آج سے چند دنوں تک انشاءاللہ ازواج مطہرات کے بارے میں آپ کے سامنے کچھ باتیں پیش کی جائے گی۔ اس سے پہلے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اولاد کا تذکرہ کیا گیا تھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بیٹے اور بیٹیوں کی مختصر سی زندگی آپ کے سامنے پیش کی گئی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خصوصیات میں سے ایک خصوصیت یہ تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم چار سے زیادہ نکاح کر سکتے تھے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے بعض چیزوں میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیگر امت کے تمام افراد کے مقابلے میں کچھ چیزوں میں کچھ اختیارات دیے تھے، کچھ خصوصیات عطا فرمائی تھی، اور وہ خصوصیت آپ کے علاوہ کسی اور کے لیے درست نہیں تھی۔ آپ کے علاوہ چاہے آپ کے قریبی ابوبکر صدیق ہوں، عمر فاروق ہوں، عثمان ہوں، علی ہوں، عشر مبشرہ ہوں، بڑے اور چھوٹے صحابہ ہوں، آپ کے گھرانے کے لوگ ہوں، کسی کو بھی اس کی اجازت نہیں تھی۔ قیامت تک بھی اس کی کسی کو اجازت نہیں ہے، وہ صرف آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے خاص تھی۔ اور وہ خصوصیت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا چار سے زیادہ نکاح کرنا، امت کے لیے زیادہ سے زیادہ کی جو تعداد ہے وہ چار کی ہے، چار سے زیادہ کوئی بھی مسلمان نکاح نہیں کر سکتا۔ مطلب یہ کہ ایک وقت میں چار سے زیادہ بیویاں اپنے پاس نہیں رکھ سکتا۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی میں جو پہلا نکاح 25 سال کی عمر میں کیا تھا، پہلا نکاح اس وقت آپ نے کیا جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر 25 سال تھی، اور آخری نکاح جو آپ نے ہجرت کے 7ویں سال یعنی انتقال سے 3 سال قبل، جس کو ہم کہہ سکتے ہیں کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر 63 سال تھی تو 60 سال کی عمر، سن 7 ہجری میں آپ نے آخری نکاح کیا تھا، تو 25 سال کی عمر سے لے کر 60 سال کی عمر تک آپ نے تقریباً 11 نکاح کیے ہیں، 11 نکاح کیے تھے۔ اب ان 11 بیویوں میں سے 2 بیویاں آپ کی زندگی میں انتقال کر گئی، جن کا نام تھا خدیجہ بنت خویلد رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور دوسری بیوی کا نام تھا زینب بنت خزیمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ ان 2 بیویوں کا نکاح آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی، ان دونوں کا انتقال آپ کی زندگی میں ہو گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے انتقال تک جو بیویاں زندہ تھیں وہ 9 تھیں، اسی لیے جب کہا جاتا ہے بعض مرتبہ کہ نبی کی 9 بیویاں، تو 9 کا مطلب یہ ہے کہ جس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال ہو رہا تھا سن 11 ہجری میں، سن 11 ہجری میں جب آپ کا انتقال ہو رہا تھا اس وقت آپ کی زوجیت میں، آپ کے نکاح میں 9 بیویاں تھیں۔ تو اس طرح سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے نکاح تو 11 کیے، لیکن آپ کو جو اولاد ہوئی ہیں وہ صرف 1 بیوی سے، 11 بیویوں میں سے صرف 1 بیوی سے آپ کو اولاد ہوئی، اور وہ بھی صرف پہلی بیوی سے۔
पहली बीवी का नाम था खदीजा बिनते खुवैलिद रज़ी अल्लाहु ताला अन्हा। और खदीजा बिनते खुवैलिद रज़ी अल्लाहु ताला अन्हा जो अरब की या वहाँ मक्का की जो मशहूर दीनदार और अच्छे अखलाक वाली खातून के नाम से मारूफ थी, उनका निकाह इससे पहले दो मर्तबा हो चुका था, जिनसे तकरीबन चार औलादें मौजूद थी, दो शोहरों से दो दो औलादें मौजूद थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो निकाह किया तो आप उनके तीसरे शोहर थे। तो इस तरह से खदीजा बिनते खुवैलिद रज़ी अल्लाहु ताला अन्हा तो पहले से शादीशुदा थी, फिर उनके शोहर का इंतकाल हो गया तो अब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे निकाह किया। तो इस तरह से वो तय्यबा थी और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये पहला निकाह था, आपका ये पहला निकाह था। तो इस तरह से जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे निकाह किया तो उनसे दो बेटे, एक का नाम कासिम और दूसरे का नाम अब्दुल्ला, ये दो बेटे पैदा हुए। पहले नंबर पर बेटा पैदा हुआ और आखिरी नंबर पर एक बेटा पैदा हुआ। इन दो बेटों के बीच में चार बेटियाँ पैदा हुई थी, ज़ैनब, रुकैया, उम्मे कुलसूम और फातिमा रज़ी अल्लाहु ताला अन्हुन। इस तरह से दो बेटे और चार बेटियां खदीजा बिनते खुवैलिद रज़ी अल्लाहु ताला अन्हा से हुई। जिस वक्त आपकी उम्र 25 साल थी उस वक्त ये निकाह हुआ, यहाँ तक कि आपको नबुव्वत मिली 40 साल की उम्र में। फिर नबुव्वत के बाद 10 साल और आप रहे, उस वक्त तक खदीजा बिनते खुवैलिद रज़ी अल्लाहु ताला अन्हा आपके निकाह में थी। यानी जब आपकी उम्र 50 साल हो गई तो उस वक्त खदीजा रज़ी अल्लाहु ताला अन्हा का इंतकाल हो गया। जब आपके पास ये पहली बीवी थी उस वक्त तक आपने किसी दूसरे से निकाह नहीं किया था। और ये नबुव्वत का 10वां साल था। नबुव्वत के 10वें साल में खदीजा बिनते खुवैलिद रज़ी अल्लाहु ताला अन्हा का इंतकाल हुआ। उसी साल अबू तालिब का भी इंतकाल हुआ था और उस साल को आमुल हुज्न कहा जाता है, गम का साल, क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए दो बड़े मुआविन और मददगार थे आपकी दावत में। एक घर में खदीजा रज़ी अल्लाहु ताला अन्हा बीवी की शक्ल में, जो घर में आपको तसल्ली देती, हिम्मत दिलाती और इस तरह से जो भी परेशानियां होती उस परेशानी में आपका साथ दिया करती थी। और इसी तरह से खदीजा रज़ी अल्लाहु ताला अन्हा का अपना माल था, उस माल से भी नबी को बाकायदा ताईद और नुसरत हासिल थी। घर के बाहर अबू तालिब थे, अली रज़ी अल्लाहु ताला अन्हु के वालिद, वो आपकी मदद किया करते थे। अब ये दोनों भी मददगार नबुव्वत के 10वें साल इंतकाल कर जाते हैं तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बड़ी तकलीफ़ होती है। इसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर दूसरा निकाह किया सौदा बिनते जमा रज़ी अल्लाहु ताला अन्हा से। सौदा बिनते जमा रज़ी अल्लाहु ताला अन्हा के शोहर का भी इंतकाल करीब करीब में हुआ था, तो मतलब ये भी तय्यबा थी। फिर आपने इनसे निकाह किया नबुव्वत के 10वें साल, खदीजा रज़ी अल्लाहु ताला अन्हा के इंतकाल के चंद दिनों के बाद। ये सौदा बिनते जमा रज़ी अल्लाहु ताला अन्हा आपकी दूसरी बीवी थी जो आपकी मुकम्मल ज़िंदगी तक बाकी रही, आपके इंतकाल के बाद उनका इंतकाल हुआ था। तो दूसरी बीवी सौदा बिनते जमा रज़ी अल्लाहु ताला अन्हा, जो नबी की 50 साल की उम्र में इनका निकाह होता है, उसके बाद एक साल के बाद, उसके एक साल के बाद जब नबुव्वत का 11वां साल चल रहा था तो उस वक्त नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक और निकाह किया मक्का में रहते हुए, और वो निकाह था अपने ख़ास दोस्त अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की बेटी आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से। ये दूसरा निकाह पहले बीवी के मौजूदगी में आपने किया, सौदा बिनते जमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा मौजूद थी और फिर आपने उनके एक साल के बाद आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से निकाह किया। आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा कम उम्र थी, बाकिरा थी, इनका निकाह पहले नहीं हुआ था। यही एक खातून थी, एक बीवी थी, आपकी 11 बीवियों में से
जो बाकिरा थी। बाकिरा का मतलब यानी ऐसी खातून जिनका इससे पहले कोई निकाह नहीं हुआ, तो वो सिर्फ़ आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा थी। जिस वक्त उनका निकाह हुआ तो आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की उम्र तकरीबन 6 या 7 साल के करीब में थी, लेकिन निकाह के बाद विदाई नहीं हुई, यहाँ पर रुख्सती नहीं हुई। मक्का में निकाह हुआ और आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा अपने वालिद के घर रहती थी, अपने वालिदैन के पास ही थी। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिजरत करके मदीना मुनव्वरा आए तो हिजरत के पहले साल वहाँ पहुँचने के बाद फिर आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की रुख्सती हुई। उस वक्त उनकी उम्र 9 साल थी आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की। इसी उम्र के सिलसिले में बाज़ मरतबा हमारे पास कुछ ऐसी बातें सुनाई देती हैं, लोग एतराज़ करने लगते हैं। इंशाल्लाह आइंदा के दर्स में इसकी तफसीली वजाहत हम करेंगे, यहाँ उसकी तफसील नहीं बताई जाएगी। तो आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से जो आपने निकाह किया था दूसरा निकाह, वो मक्का में, मतलब ये हुआ कि मक्की ज़िंदगी में आपने 3 निकाह किए। पहला खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से, उनका इंतकाल हो गया। दूसरा सौदा बिनते ज़मआ रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से, वो मौजूद थी। और फिर तीसरा निकाह आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से। उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मदीना मुनव्वरा आते हैं, मदीना मुनव्वरा के हालात, मदनी ज़िंदगी के हालात हमने काफ़ी तफसील से बयान किए हैं, कैसे कैसे हालात रहे, जंगे बदर, जंगे उहद, खंदक वगैरह के जो मसाइल पेश आए, और फिर मदीना में रहते हुए इस्लाम की तमाम तालीमात नाजिल हुई। यहीं पर तमाम अहकामात, जैसे शराब की हुरमत का मसला है, फिर नमाज़ों के अवकात हैं, अज़ान का तरीक़ा है, ज़कात है, रोज़ा है, हज है, ये सारे फ़राइज़ यहीं पर बताए गए। नमाज की फ़र्जियत तो मक्का में नाजिल हो चुकी थी मेराज के वाक़े में ही। उसके अलावा नमाज की जो दूसरी चीज़ें हैं, जैसे अज़ान है, अज़ान का मसला मदीना से शुरू हुआ। इसी तरह ज़कात के मसाइल, रोज़े के मसाइल, हज के मसाइल, हुदूद और क़िसास के मसाइल, ज़िना की सज़ा, चोरी की सज़ा, ये जितने मुल्क चलाने का जो सिस्टम और निज़ाम और क़ानून होता है, ये सारी बातें अल्लाह तबारक व तआला ने मदीना में आपको अता फरमाई। तो मदीना की 10 साल की ज़िंदगी गोया बहुत ही ज़्यादा मसरूफ़ ज़िंदगी थी, और साथ में ये मुशरिकीन मक्का का ये हमेशा हमला करते रहना, जंगों के लिए तैयार होते रहना और बार बार छेड़ते रहना, परेशान करते रहना, ये दूसरी मुसीबत थी, ये दूसरी परेशानी। फिर वहाँ अतराफ में रहने वाले जो यहूदी थे, उनकी गद्दारियाँ, उनके धोखेबाजियाँ, इस तरह से उनका निफाक। फिर मक्का में, मदीना में अंदर रहने वाले चंद मुनाफिकीन जो अंदर से मुसलमानों को परेशान कर रहे थे, वो अलग मसला। ये तमाम मसाइल पर कंट्रोल करते हुए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दीन का सारा निज़ाम नाफिज़ कर दिया। सारे जितने कवानीन होते थे, सारे कवानीन आपने मदीना में नाफिज़ कर दिए, और साथ साथ आपने घरेलू हालात पर भी कंट्रोल किया। आपके जो घरेलू ज़िंदगी थी वो भी अच्छी आप गुजार रहे थे। तो इस दरमियान में आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के बाद, जो हमने कहा कि 11 बीवियों से आपने निकाह किया था मुकम्मल, 3 अगर ये हो गई तो उनके बाद तकरीबन 8 बीवियाँ और बच जाती हैं। इसका मतलब कि 8 बीवियों से निकाह आपने मदीना मुनव्वरा में किया है। मदीना मुनव्वरा में 8 निकाह आपके हुए हैं 10 साल की ज़िंदगी में, 8 निकाह, और उधर मक्का मुकर्रमा की ज़िंदगी में 3 निकाह। यहाँ आने के बाद आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की जो विदाई थी वो हुई। उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने दूसरे साथी, दूसरे दोस्त, दूसरे मुशीर ख़ास, जो आपके राजदार भी थे और जो आपकी हमेशा मदद किया करते थे और जिनकी वजह से आपको बड़ी क़ुव्वत हासिल थी, वो थे उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हा। उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की शख्सियत बड़ी अजीबोगरीब, नबी करीम सल्लम उनकी बड़ी तारीफ़ किया करते थे, यहाँ तक कि आपने एक मरतबा कह दिया था कि अगर मेरे बाद कभी अगर नबुवत बाकी रहती, मैं आखिरी नबी ना होता, नबी आने का सिलसिला ये चलता रहता, मूसा अलैहिस्सलाम, ईसा अलैहिस्सलाम, ऐसे मेरे बाद भी अगर नबुवत बाकी रहती तो लौकान नबी जन बादी लकान उमर,
मेरे बाद अगर कोई नबी होता तो ये उमर होते। ऐसी सलाहियत मंद इंसान और इतने ज़हीन व फतीन इंसान, इतने संजीदा, इतने दूरंदेश इंसान अल्लाह तबारक व ताला ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दो गहरे दोस्त अता फरमाए, एक अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला और दूसरे उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला। अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला से दोस्ती तो जमा इस्लाम के आने से पहले से भी थी, उमर फारूक से रज़ी अल्लाह ताला से नहीं थी। इस्लाम कबूल करने के बाद फिर इनसे भी अच्छा गहरा ताल्लुक हुआ और फिर ये भी करीब आए, आपने उनको करीब किया, वो बड़े बड़े अच्छे मशवरे दिया करते थे। बाज़ मरतबा उनके मशवरे के हिसाब से अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में आयतें नाजिल फरमा दी, जो काबे के सामने जो मकाम इब्राहिम है, मकाम इब्राहिम जहाँ तवाफ करने के बाद दो रकात नमाज पढ़ी जाती है, तो वह हकीकत में उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा था एक मरतबा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कि अगर यहाँ हम दो रकात नमाज पढ़ें तो कितनी अच्छी बात होगी, हम तवाफ़ कर रहे हैं, तवाफ़ के बाद यहाँ दो रकात नमाज पढ़ें। तो अल्लाह तबारक व ताला ने यह ऐलान कर दिया, वत्तखिदु मिन मकाम इब्राहिम मुसल्ला, ये मकाम इब्राहिम को मुसल्ला बना लो, यहाँ दो रकात नमाज पढ़ो। उसी वक्त से वहाँ पर दो रकात नमाज पढ़ने की सुन्नत भी शुरू हो गई और भी बहुत से मसाइल हैं। तो उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की जो बहन थी हफ्सा बिनते उनकी जो बेटी थी, उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की जो बेटी थी हफ्सा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, इनके शोहर का जंगे बदर के बाद इंतकाल हो गया। अब वो अपनी बेटी के लिए परेशान थे कि शोहर का इंतकाल हो गया, बेटी विवाह हो चुकी है, अब इनका निकाह कहाँ किया जाए। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हफ्सा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के पास पैगाम भेजा। इस तरह से हफ्सा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से फिर निकाह हुआ। तो हफ्सा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा अब ये चौथी बीवी थी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, जो हिजरत के तीसरे साल ये निकाह हुआ। तो इस तरह उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला जो पहले दोस्त थे अब और रिश्ते में तब्दील हो गए, अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला में पहले दोस्त थे अब वो भी रिश्ते में तब्दील हो गए। इस तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने करीबी जो लोग थे उन करीबी लोगों को और ज़्यादा मजबूत कर लिया, क्योंकि अपने करीबी लोग, अपने राजदार लोग, इनसे जितना रिश्ता पुख्ता होगा, जितने ये अच्छे और मजबूत बनेंगे, उतना ही ये दीन को फैलाने में आसानी होगी और ये दीन महफूज रहेगा। अमानतदारी, वफादारी, ये सारी चीज़ें इसके अंदर पाई जाएगी। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसलिए कहते हैं दाई को, जो दाई होता है उसके लिए ज़रूरी होता है कि वो अपने अतराफ में, अपने करीब में एक ऐसी टीम तैयार करे जो टीम बाकायदा हमेशा उसके लिए मुआविन मददगार हो, जो उसकी दावत को फैलाने, पहुंचाने और दावत के रास्ते में आसानियां पैदा कर सके। दाई को कहीं ले जाना है, कौन लेकर जाएगा दाई को? किसी जगह सफ़र करना है, कौन? ये राजदार और करीबी लोग रहेंगे जो उनकी मदद करेंगे। दाई की आवाज़ को लोगों तक पहुंचाना है, उसका काम है बोलना, पहुंचाने का काम इनका नहीं है। और ये सारे काम यही करते बैठेंगे तो फिर वक्त कहाँ होगा? तो ये दूसरी टीम हो जो रिकॉर्ड करे, जो फैलाए, जो नशर करे, जो ऐलानात करे, लोगों को बुलाए, लोगों के दरमियान प्रचार करे, ये दूसरे काम दूसरे लोग होना चाहिए। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसे एक बड़ी टीम तैयार की, वो टीम थी सहाबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम की, और फिर उन सहाबा के दरमियान में ये करीबी लोग थे जो खुलफा राशिदीन जिनको कहा जाता है, अबू बकर सिद्दीक, उमर फारूक, फिर नीचे उस्मान गनी और अली बिन अबी तालिब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। तो हफ्सा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से फिर आप सल्लम का निकाह सन 3 हिजरी में हुआ। उनके बाद फिर सन 4 हिजरी में ज़ैनब बिनते खुज़ैमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से निकाह होता है। ज़ैनब बिनत खुज़ैमा या अब्दुल्ला बिन जहश रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की बीवी थी, और अब्दुल्ला बिन जहश रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जंगे उहद में शहीद हो गए। अब ये जो शहीद होने वाले लोग हैं, इनकी बीवियां जो बेवा हो गई, अब इनका क्या होगा? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर उनसे भी निकाह कर लिया ताकि पूरी कौम को ये बताया जाए कि ऐसा ना हो कि कल को फिर ये औरतें कहें कि देखिए लोग तो अपने शोहरों के साथ अच्छी ज़िंदगी गुजार रहे, हमारे शोहर अल्लाह के रास्ते में शहीद हो गए, हमारे शोहर अल्लाह के रास्ते में शहीद हो गए, दूसरे तो अपनी ज़िंदगी गुजार रहे, अब हमारा कौन? हमारे शोहरों के इंतकाल का हमारा कौन, हमारा मुआविन कौन होगा? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहाँ
یہ ایک طریقہ بتا دیا کہ اس طرح جو مسلمان مسلم خواتین میں بیوہ ہوتی ہیں ایسے لوگوں کی ہمت افزائی کرنا، ان کو سہارا دینا بہت ضروری ہے۔ تو اس طرح سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر زینب بنت خزیمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے سن 4 ہجری میں نکاح کیا۔ پھر اسی سال سن 4 ہجری میں ام سلمہ ہند بنت ابی امیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے آپ نے نکاح کیا۔ یہ ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کے شوہر ابو سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے۔ ابو سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کا بھی انتقال ہو گیا تھا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے نکاح کر لیا، گویا کہ یہ بھی سیبہ خاتون تھی۔ یہ سن 4 ہجری میں ہوا۔ اس طرح سے سن 5 ہجری میں زینب بنت جہش، یہ زینب نام کی دوسری خاتون ہے، زینب بنت جہش رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے نکاح کیا۔ پھر سن 6 ہجری میں جویریہ بنت حارث رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے نکاح ہوا، اور یہ جویریہ بنت حارث یہ بنو مستلق کے سردار کی بیٹی تھی، بنو مستلق کے سردار کی بیٹی تھی۔ بنو مستلق ایک قوم تھی، ایک قبیلہ تھا، وہ ایسا قبیلہ جو مدینہ پر حملہ کرنا چاہتا تھا۔ یہ جویریہ بنت حارث، یہ جو حارث تھے، جو قوم بنو مستلق کے سردار، یہ حارث مدینہ پر حملہ کرنا چاہتے تھے، مسلمانوں کو ختم کرنا چاہتے تھے، لیکن وہ ناکام ہوئے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے مسلمانوں کو غلبہ عطا فرمایا، اور پھر نتیجے میں بنو مستلق کے جتنے لوگ تھے تقریباً ان میں سے زیادہ تر لوگ قیدی بن گئے، قیدی بنا لیے گئے، وہ ہار گئے، وہ شکست کھا گئے۔ اور جب قیدی بنا لیے گئے تب بعد میں مطلب یہ ہوا کہ بنو مستلق خاندان قبیلہ یہ اب قیدی ہو گیا۔ اب قیدیوں کے ساتھ دنیا میں کیا حشر کیا جاتا ہے ہم تو جانتے ہی ہیں، ہمارے آج کل یہ سب چیزیں معروف ہیں ہمارے سامنے۔ تب یہ قیدیوں کے جو سردار، یہ جو سردار تھے حارث، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی جو بیٹی تھی جویریہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان سے نکاح کر لیا، اور یہ پیغام دے دیا کہ قیدی وہ جنگی قیدی ہیں، لیکن جب ہمارے پاس ہوں تو ان کا احترام ضروری ہے۔ اور پھر قیدی کا مطلب یہ نہیں کہ آپ ان کو پکڑو، ختم کرو، مار دو اور سزائیں دیتے رہو، نہیں، وہ غلطی ہے، ان کی کوتاہی ہے، انہوں نے ہم کو سمجھا نہیں ہے، وہ اسلام کو جانتے نہیں ہیں، اس لیے وہ ہمارے خلاف ہو گئے تھے، تو ہم انہیں اپنے پاس لے کر آئے ہیں، وہ ہمارے سامنے مجبور ہیں۔ اب تو مجبوری کا ہم غلط فائدہ نہ اٹھائیں، ہم یہاں انہیں اسلام کی تعلیم دیں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ جو حارث تھے، جو سردار تھے، ان کی بیٹی سے نکاح کیا۔ جب وہ قیدیوں نے دیکھا، بنو مستلق وہ قبیلے نے دیکھا، ہمارے خاندان کی بیٹی سے نکاح کر رہے ہیں، بھلا قیدیوں کی بیٹیوں سے بھی کوئی نکاح کرتا ہے؟ قیدیوں کو تو لوگ حقیر سمجھتے ہیں، تو ہماری بیٹی کو محمد نے اتنا اونچا مقام دے دیا، اب وہ ہمارے داماد ہو گئے، اب نبی ہمارے داماد، ہمارے قبیلے کے داماد ہو گئے، لہذا ہم ان کے سسرال کے لوگ ہیں۔ اور ظاہر سے بات ہے یہ دامادی والا جو رشتہ ہوتا ہے، داماد سسرال والا رشتہ، اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ ایک عجیب قسم کی محبت پیدا کر دیتا ہے۔ اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ جویریہ بنت حارث رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے نکاح کے بعد ان کے والد حارث اور ان کے قبیلے کے 100 سے زائد گھرانے اسلام میں داخل ہو گئے۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حکمت کے تحت یہ نکاح کیا، یہ 8واں نکاح کیا تھا۔ اس کے بعد پھر سن 7 ہجری میں ام حبیبہ رملہ بنت ابی سفیان، ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ، سن 7 ہجری تک مسلمان نہیں ہوئے تھے، مکہ میں رہا کرتے تھے، عرب کے بڑے سردار سے مانے جاتے تھے، جنگ بدر اور جنگ احد میں انہوں نے بہت آگے بڑھ چڑھ کر حصہ لیا تھا مسلمانوں کے خلاف، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کس کے دل کو کب کھولتا ہے پتہ نہیں چلتا۔ جس نے اپنی زندگی کا ایک بڑا حصہ اسلام کے خلاف گنوا دیا ہو، بعد میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہیں ہدایت دے دی، اور ہجرت کے 8ویں سال فتح مکہ میں وہ مسلمان ہو گئے۔ لیکن اس سے پہلے ان کی جو بیٹی تھی ام حبیبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ام حبیبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نکاح کر لیا۔ ام حبیبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسلمان ہو گئی تھی، جب وہ آپ کے نکاح میں آئیں تو ظاہر سی بات ہے اب ان کے جو باپ ہیں مکہ میں، جو کافروں کے سردار ہیں، ان کی بیٹی یہاں ہیں، تو بھلا اب وہ باپ اپنی بیٹی کے شہر کو کیسے تباہ کرے گا؟
बेटी के अपने अपने दामाद को कैसे ख़त्म करने की कोशिश करेगा। फिर वो सरदार है, वो सरदार है, उनकी आवाज़ सुनी जाती है, लोगों के नज़दीक उनका बड़ा मकाम है। तो इस तरह से यहाँ सन 7 हिजरी में ये निकाह हुआ और 8 हिजरी में बाप मुसलमान हो गए, 8 हिजरी में बाप मुसलमान हो गए, 8 हिजरी में इनके इनके भाई मुसलमान हो गए, मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, इसी तरह उनके भाई यजीद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, वो यजीद दूसरे हैं, एक यजीद सहाबी हैं मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के भाई यजीद बिन अबू सुफियान, एक ये मुआविया बिन अबी सुफियान और इनके भाई यजीद बिन अबू सुफियान। तो इस तरह से दोनों मुसलमान हो गए, दोनों सहाबा हैं। तो अगर इसकी वजह, इस निकाह की वजह से इतना बड़ा फ़ायदा हासिल हुआ कि इलाके के कौम के बड़े सरदार इस्लाम में दाखिल होते हैं, तो जाहिर सी बात है दूसरे लोगों पर उसका असर होगा। उसके बाद 10वां जो निकाह था, हमने कहा कि 11 बीवियाँ थी, 11 निकाह हुए थे, तो उनमें से 10वां निकाह सफ़िया बिनते हुई बिन अख्तब रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से किया। सफ़िया रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ये हकीकत में खैबर के यहूदियों के सरदार की बेटी थी। सफ़िया रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के वालिद यहूदियों के सरदार थे, यहूदी थे। आपने उस यहूदी सरदार की बेटी से निकाह किया सफ़िया रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से। वो वाक़िया इस तरह से है कि जब आप खैबर में गए, वहाँ जंग हुई यहूदियों से, तो जंग में यहूदी हार गए, यहूदी शिकस्त खा गए, और उस जंग में जो कैदी थे उन कैदियों में सफ़िया रज़ी अल्लाह तआला अन्हा भी थी। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने को जब पता चला कि सरदार की बेटी कैदी बनाई गई हैं, तो आपने नहीं चाहा कि बड़े आदमी की बेटी को कैदी बनाकर रखा जाए, आपने उनको आज़ाद कर लिया और आज़ाद करके उनसे निकाह कर लिया, आज़ाद करके उनसे निकाह कर लिया, ताकि अब ये जो यहूदी हैं, ये जो यहूदी हैं, यहूदी सरदार और दूसरी जो कौम है, अब ये लोग ये कम से कम इस बच्चे की खातिर अब मदीना पर हमला न करें, अब ये खामखा मुसलमानों को तकलीफ ना दें, इसलिए कि हम उनका एहतराम करते हैं तो उन्हें चाहिए कि वो भी हमारा एहतराम करें। क्यों खामखा मदीने पर हमला करना चाहते हो, मुसलमानों को तबाह करना चाहते हो? हम सब अल्लाह ताला के बंदे हैं, हमने तुम्हें अल्लाह की तरफ दावत दी है, दावत कबूल कर लो। तो इस तरह सफ़िया रज़ी अल्लाह तआला से निकाह आपने तकरीबन सन 7 हिजरी में किया था। उसके बाद आखिरी जो निकाह था आपका वो मैमूना बिनते हारिस रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से। मैमूना बिनते हारिस रज़ी अल्लाह तआला अन्हा, इनका भी ये लुबाबा बिनते हारिस, लुबाबा बिनते उम्मुल फ़ज़ल, लुबाबा बिनते हारिस, उम्मुल फ़ज़ल लुबाबा बिनते हारिस, उम्मुल फ़ज़ल की ये बहन हैं। इनका भी निकाह पहले हो चुका था, बाद में आपने इनसे निकाह किया है, गोया ये भी तय्यबा है। इस तरह से तमाम जो बीवियाँ थीं आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के अलावा, ये सब तय्यबा थी, और ये सन 7 हिजरी में पेश आया। तो हिजरत के 7वें साल में आपने 3 निकाह किए थे, उम्मे हब्बा बिनत अबी सुफियान, सफ़िया बिनते हुई बिन अख्तब और मैमूना बिनते हारिस रज़ी अल्लाह तआला अन्हा। तो इस तरह से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो 11 बीवियाँ हैं, इन 11 बीवियों में से 2 बीवियाँ खदीजा बिनते खुवैल रज़ी अल्लाह तआला अन्हा का निकाह, उनका इंतकाल मक्का में हुआ, और दूसरी जो बीवी थी ज़ैनब बिनते खुज़ैमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा, इनका इंतकाल मदीना में हुआ नसल्लम की मौजूदगी में। बाकी जो 9 बीवियाँ थी इनके अलावा, वो आपकी वफ़ात के वक्त यानी सन 11 हिजरी तक सब के सब मौजूद थी। बाद में अलग अलग अवकात में आखिर तकरीबन सन 50-60 हिजरी तक भी ये ख़वातीन में से कोई ना कोई रहा है, और इस तरह से इनकी ज़िंदगियां गुजरी हैं। अल्लाह तबारक व तआला ने इनके बारे में फ़रमाया, अन नबी अवला बिल मुमिनीन मिन अनफुसिहिम वाज़वाजुहु उम्महातुहुम, वाज़वाजुहु उम्महातुहुम, नबी की बीवियाँ मोमिनिन की माएँ हैं, नबी की बीवियाँ मोमिनिन की माएँ हैं। उन माओं का एहतराम करना बहुत ज़रूरी है, नबी की बीवियों का एहतराम। हमने देखा है बाद मरतबा लोग आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा पर तंज करते हैं, हफ्सा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा पर तंज करते हैं, और दीगर ख़वातीन का अज़वाज मुतहरात का नाम लेकर अलग अलग जुमले इस्तेमाल करते हैं। उन मुसलमानों को अल्लाह से डरना चाहिए, वो अपने आप को मुसलमान कहते हैं, पता नहीं क़यामत के दिन नबी के सामने किस मुँह से आएंगे कि नबी की बीवियों को वो जलील किया करते थे नबी के इंतकाल के बाद। अल्लाह तबारक व तआला ऐसे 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 लोगों को हिदायत दे।
तो नबी की जो बीवियां हैं उनका एहतराम ज़रूरी है, उनके लिए दुआ करना। जब उनका नाम आए तो रज़ी अल्लाह ताला अन्हा इस तरह कहकर हम उनके लिए अल्लाह की रज़ामंदी कि अल्लाह ताला उनसे राज़ी हो। अल्लाह उनसे राज़ी हुआ कुरान मजीद में रज़ी अल्लाह अन्हुम व रज़वान। इन्होंने नबी से मोहब्बत की, इन्होंने नबी की खिदमत की, ये इन्होंने नबी का साथ दिया। लिहाजा नबी का साथ देने वाले, नबी से मोहब्बत करने वाले, नबी की खिदमत करने वाले वो हमारे महबूब क्यों नहीं हो सकते, वो हमारे महबूब क्यों नहीं होंगे, हमें उनसे मोहब्बत क्यों नहीं होगी, हम उनका एहतराम क्यों नहीं करेंगे। जिन्होंने अपनी ज़िंदगियाँ कुर्बान कर दी अपने नबी के लिए, तो हम भी दुनिया के अंदर जब तक जिंदा रहेंगे कोई भी अजवाज मुतहरात के खिलाफ ज़ुबान दराजी करेगा हम बराबर उनका जवाब देते रहेंगे। अल्लाह तबारक व ताला हम तमाम को उनके लिए दुआएं करने की तौफीक अता फरमाए। अजवाज मुतहरात के बारे में जो लोग गलत बातें कहते हैं अल्लाह ताला उन सबको हिदायत दें। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।